एक सुंदर मोर था जिसके रंग बिरंगे पंख सबको पसंद थे, लेकिन उसकी आवाज बहुत बेसुरी थी जिससे वह खुद उदास रहता था। एक दिन उसने कोयल की मीठी आवाज सुनी और सोचने लगा, काश मेरी भी ऐसी आवाज होती। तभी एक आवाज आई, कोयल की आवाज मधुर है, पर उसमें तुम्हारी जैसी खूबसूरती नहीं। हर किसी की अपनी खासियत होती है। मोर ने यह बात समझ ली और अब वह खुश होकर अपने पंख फैलाकर नाचने लगा। सीख, अपनी खूबियों को पहचानो, दूसरों से तुलना मत करो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।